दोस्तों, कई बार ऐसा होता है, बच्चे को सर्दी है, नाक से आँख से पानी बह रहा है, गले में इरिटेशन है, बच्चा खांस भी रहा है। आपने कई तरह के एंटीबायोटिक्स, एंटी एलर्जिक और कफ सिरप ट्राई किए, पर बच्चे की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई। तो दोस्तों, ऐसे कंडीशन में आप एजिथ्रल 100 mg सिरप, मोटेर एलसी किड सिरप और मैकबेरी जूनियर सिरप, इन तीनों सिरप का इस्तेमाल एक साथ करें। एक साथ देने से 4 से 5 दिन में बच्चे की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, पर इसे देना है 2 साल से 5 साल तक के बच्चे को, उसके बॉडी वेट के अनुसार, डॉक्टर की सलाह के अनुसार। विश्वास है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। थैंक यू सो मच।